एक ऐसी जगह जिसके ऊपर अगर पक्षी उड़ते हैं तो हो जाती है उनकी मौत। दोस्तों, भारत में कुछ ऐसी जगह मौजूद हैं जो अपने साथ एक रहस्य को छुपाए रखती हैं, जिनमें से असम का या जतिंगा नाम का गांव मौजूद है, जो अपने एक अलग ही रहस्य के चलते पूरी दुनिया में विख्यात है। ऐसा बताया जाता है कि दिसंबर नवंबर के महीने में जब इस गाँव के ऊपर पक्षी उड़ान भर रहे होते हैं, तभी वह किसी पेड़ और किसी इमारत से टकराकर अपनी आत्महत्या कर लेते हैं। लेकिन यह सिर्फ एक बार नहीं हुआ है, ऐसा हर साल इन्हीं 2 महीनों के दौरान देखा गया है। आज तक किसी को भी इसके पीछे की असली वजह मालूम नहीं पड़ पाई है। कई लोगों ने अपनी अपनी थ्योरी बताई है, जैसे कि इस गांव में किसी भूत का साया है या फिर यह गांव श्रापित है। तो आपको क्या लगता है इस घटना के पीछे की क्या वजह होगी? हमें अपना जवाब कमेंट में लिखकर बताएं और इसी तरह की वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।